उस्ताद जी माशाल्लाह की पका रहे हो? माशाल्लाह से ये है, इसको बोलते हैं प्योर पेंडू देसी कढ़ाई। अच्छा देसी मखनी तो नहीं है? मखनी मुखनी हम नहीं खाते, हमारा सीधा काम है, हमारे देसी मसाले देसी बंदे हैं। तो चेक करा सो कुछ नहीं हो सकता। बस यही मतलब जब नहीं कर सकता